We start with the next chapter that is called as a respiration in frog. So respiration hundi ki hai beta pehla. Respiration jadi hai, it is a exchange of gases and fulfill the energy requirement. Hun tusi question karoge ki energy requirement kis tarike naal ke jadon vi apni body de vich jadi hai apa oxygen leke jaane hai, oxygen reaches to the tissue or in the cell where the oxidation of food takes place. When the oxidation of food takes place, there will be release of energy and carbon dioxide, and then that carbon dioxide across the body, and then that is removed from the body. That means intake of oxygen and removal of carbon dioxide from the body for the production of energy is called respiration. हुण रेस्पीरेशन जदों भी आपां गल करदे आं तां रेस्पीरेशन दे विच आपां तीन कंडीशनस बेटा अपनी कॉपी ते नोट कर लो, तीन चीज़ां दा होना बहुत जरूरी है जिहदे विच परमिट एक्सचेंज ऑफ गैसिस. वन इज द रेस्पीरेटरी ऑर्गन शुड बी थिन, मॉइस्ट एंड सैमी परमीएबल. सैकेंड पॉइंट, इट हैज़ अबंडेंट ब्लड सप्लाई. And third, it comes in contact with the environment directly or indirectly. Now we come to the part of a frog. Frog having three type of respiration and three different respiratory organ. So like that, we can say that if it is a first organ that is called as a respiration wise, that is called as a cutaneous respiration. Cutaneous respiration is also called as a skin respiration. That means organ for respiration is skin. That means a gases exchange kithe honge skin de through. Second called as simply called as a buccopharyngeal respiration. That means jadi lining hai buccal cavity ya buccopharyngeal pharynx di, ओ थिन होंगी है, मॉइस्ट एंड रेस्पिरेटरी ऑर्गन एक्ट करती है. एंड थर्ड इज कॉल्ड एज अ पल्मनरी रेस्पिरेशन. पल्मनरी मीन्स दैट इज विद हेल्प ऑफ लंग्स. सो दैट मीन्स इन अ फ्रॉग देयर इज अ थ्री टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन. वन इज कॉल्ड एज अ सिंपली जड़ी है रेस्पिरेशन, दैट इज थ्रू स्किन, थ्रू बक्रोफ्रेंजल कैवर्टी. And third is called as a through lungs. Now I start first with that of the cutaneous respiration, or we can say category wise that is a next skin respiration we apan nu kehne aa. Theek hai, so is the accordingly apan shuru karde hain ki jehdi cutaneous respiration hai like this, ide vich kyon is this respiration jehdi hai sab to better respiration manni jandi hai, क्योंकि ये फुलफिल द रिक्वायरमेंट ऑफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन दे अकॉर्डिंगली. सो और इट इज़ अ कंसिडर टू बी अ मोड ऑफ रेस्पिरेशन बेस्ट बिकॉज देर आर सर्टन रीजन्स. नो मस्कुलर मूवमेंट और एक्सपेंशन एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी इज रिक्वायर्ड इन दिस रेस्पिरेशन. लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड कर दिया. एम्बिपियस रेस्पिरेटरी ऑर्गन एज it goes in water as well as on land. That means land te vi te jadi hai water vi dono kam kardi hai during mode of hibernation. And another thing is that the frog spend most of its time in submerged, and it is the only mode of respiration in a submerged condition. And last we can say it devoid of exoskeleton. So je apa sariya gal kariye, so that is a कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन जड़ा है आप गल कर रहे हैं कि स्किन है जी. सो स्किन जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन कर है तो वह की है इस सारिया रिक्वायरमेंट की है फुलफिल करती है. दैन हाउ द रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस. रेस्पिरेशन वास्ते आप जी एक फिगर के थ्रू हेल्प करते हैं. लाइक रेस्पिरेटरी ऑर्गन जड़ा वो स्किन है. स्किन ऑफ फ्रॉग is ideal for respiration as it fulfills the respiratory requirement. Like it is a thin, moist hai, and moist kivein rehndi hai jive hi jada hai time to time jada frog hai regularly ki hai water ch jump karda rehnda hai and the skin having a mucus gland also, the moist rehndi hai.
ब्लड सप्लाई अबंडेंट है, परमीएबल टू बोथ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड, एंड लास्ट इट इज़ इन कंटैक्ट विद द सोर्स ऑफ ऑक्सीजन, दैट मीन्स एयर, ते लार्ज एरिया है। हुण हुंदा की है, मैकेनिज्म की है, मैकेनिज्म वाइज जो असी देखते हाँ तो देर विल बी अ चेंज, वट इज़ हैपन एक्सचेंज, दैट इज ऑसमोटिक प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इज मोर इन एटमोसफियर एयर दैन इन टू द डी ऑक्सीजन ब्लड ऑफ द ब्लड कैपिलरी प्रेजेंट इन डर्मिस ऑफ द स्किन, दैट मीनस आ जी स्किन है उस ऑक्सीजन का प्रेशर घट है, वेयर एज बाहरी साइड पर ऑक्सीजन का प्रेशर की है ज़्यादा है। सो उस होंगे फर्स्ट डिजोल्व, इट फर्स्ट डिजोल्व इन अ थिन फिल्म ऑफ ऑक्सीजन, जी है वह की है थिन फिल्म ऑफ वाटर जी वो बारे पास है उस डिजोल्व हो जाती है, एंड म्यूकस प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ स्किन एंड दैन डिफ्यूज इन टू द ब्लड, ब्लड डिफ्यूज होगी सिंपली। सिमिलरली ब्लड के अंदरले पास कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर ज़्यादा है, ऑसमोटिक प्रेशर एज कंपेयर टू द आउटसाइड, सो देयर विल बी अ डिफ्यूजन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द ब्लड टू द स्किन। सो सिमिलरली इसी तरीके जी है एक्सचेंज ऑफ गैसेज होंगी रही, एक्सचेंज ऑफ गैसेज ऑक्सीजन ऑफ एयर एंड कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड इज साइमल्टेनियसली गोइंग ऑन, एंड इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गन, बिकॉज दिस रेस्पीरेशन जड़ी है इट इज़ अ वन ऑफ द बेस्ट मैथड फॉर द फ्रॉग रेस्पीरेशन, बिकॉज आप ऑलरेडी कर चुके हैं कि हर टाइम होंगी है, समर्स कंडीशन भी होंगी है, हाइबरनेशन भी होंगी है, एंड एरिया भी सारा है, वो जो सिक्स पॉइंट आप डिस्कस करते हैं दैट इज़ देयर। नैक्सट आप शुरू करा बक्को फरेंजियल जड़ी है रेस्पीरेशन।